नमस्कार दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, खांसी और सर्दी से परेशान है तो इस वीडियो ज़रूर देखें। जी हाँ, खांसी का इलाज और सर्दी का इलाज के लिए आपको सबसे पहले एक गिलास पानी लेना होगा। इसके बाद आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा नमक उस पानी में डाल दो। साथ में अदरक थोड़ा डाल दो और उस पानी को 5 मिनट तक गर्म कर दो। हम लोग जैसा चाय बनाते हैं ऐसा चाय बना लो। चाय बन जाने के बाद आराम से बैठकर थोड़ा थोड़ा पीने लगो। जैसा बताया ऐसा करके अगर आप पीते हैं तो खांसी और सर्दी तुरंत ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, आज का ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो हमारा YouTube चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।